तो कैसे हैं आप लोग। आज हम बात करेंगे एक नए रिजल्ट सवाल के बारे में जिसमें लिखा है व्हाट डू यू गो थ्रू व्हेन यू आर हीलिंग फ्रॉम कोविड एंड कफ। वेल यार, इस पर काफी सारे लोगों ने काफी सारे रिस्पॉन्सेस दे दिए, तो मेरा मन किया यार कि मैं भी इस पे एक वीडियो बनाऊं और मैं बताऊं कि यार तुम अपना शिमला मजाक यहाँ पे क्यों बताना चाहते हो। तुम क्यों बताना चाहते हो कि तुम कुत्तों की तरह खाते हो, सारे दिन पसीना लेके बैठते हो और यहाँ वहां खुजलाते रहते हो। ये मजाक सभी को बताना जरूरी नहीं है, और अगर तुम फिर भी बता रहे हो तो यार तुमसे बड़ा कोई ऑनेस्ट इंसान नहीं है, तुमसे बड़ा कोई देवता पैदा नहीं हुआ। फिलहाल यार आज के वीडियो में बस इतनी बनाऊंगा, मुझे इसके बारे में कुछ और नहीं बोलना है। भाई मैं भी जा रहा हूँ, मुझे भी अपना शिमला मजाक पूरा करना है।